क्या दिक्कत आ रही है? अभी हमको यहाँ से अच्छा, यहाँ तक दर्द होता है, यहाँ तक दर्द होता है। ये पूरा ये ऐसे हाँ, दर्द यहाँ जैसे चींटी कभी कभी रेंगती है, और यहाँ से फिर ये यहाँ यहाँ अच्छा पूरा सर में जा रहा है। हाँ यहाँ तक का जाता है, इसके इधर नहीं जाता है, यहीं तक। आराम से लेटेंगे, ढीला छोड़िए। यहाँ कैसा है? यहाँ यहाँ हाँ दर्द है हल्का। अब नीचे पेट के बल लेटेंगे। हाथ पीछे पीछे पीछे। कोई दिक्कत है ना? नहीं पीठ के बल लेटेंगे। बस आराम था। लूज है ना? लूज है। फिर से पीठ में लेटेंगे। गर्दन पीछे लेटेंगे। ऐसे ही रखिए। बैठेंगे आराम से। समझ गए? हाथ छोड़े, पकड़े। सीधा रहे। लूज। लूज। तो सर में दर्द वगैरह आ रहा था, कैसा है? ये तो नहीं है। चीटी रेंग रही थी वो सब? हाँ यहाँ यहाँ जो रेंग रही थी भी कुछ नहीं लग रहा वैसा। अभी दर्द वगैरह नहीं आ रहा है? तो पीठ में ये सब चीटी जैसा चल रहा था? यहाँ पहले चलता था, हाँ। लेकिन अभी तो कुछ नहीं है।